وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو اللہ رب العالمین خالق اور مالک ہے، رازق ہے، معبود حقیقی ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. عظیم اس کی شان ہے، پیارے اس کے نام ہیں، بعیب اس کی ذات و صفات ہیں. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا، جہنم سے بچنے کی ہم سب کو تاکید کی، اور جنت میں لے جانے والے اعمال سے باخبر کیا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد و صلاة کے بعد 16 صفر 1445 ہجری 1 سپتمبر 2023 عیسوی خطبہ جمعہ کا آپ ترجمہ سماعت فرما رہے ہیں. آج جس موضوع پر خطبہ ہوا مختصر، وہ ہے جہنم سے بچو. خطبہ شروع ہونے سے پہلے، کچھ منٹ پہلے، کچھ وقت پہلے فیوز اڑ گیا، اے سیاں بند ہو گئیں، اور اس کا ذکر خطبے میں کیا گیا. اے سیاں نہیں چل رہی تھیں، اب چل رہی ہیں. فیوز اڑنے کی وجہ سے اے سیاں نہیں چل رہی تھیں، گرمی ہو رہی ہے، پسینے نکل رہے ہیں. تو سوچئے، وہ لوگ جن کو قبر میں عذاب ہو رہا ہوگا یا جو قبروں میں ہیں، ان کا کیا حال ہوگا؟ قبر کا عذاب برحق ہے، دوزخ کا عذاب برحق ہے. ابھی ترجمہ شروع کرنے سے پہلے اطلاع ملی کہ فیوز ٹھیک کر دیا گیا اور اے سیاں چالو ہو گئی ہیں. میں نے خطیب صاحب سے کہا کہ آپ نے جو خطبہ دیا ہے مختصر، اور وہی ترجمہ ہم کرنے والے تھے یا کرنے کی نیت تھی، اب اے سیاں چل رہی ہیں، اب آپ کا کیا حکم ہے؟ تو کہا کہ آپ جو مناسب سمجھیں وہ کہیں. بہرحال اسی موضوع پر زیادہ لمبی نہیں، لیکن کچھ ضروری بات ہے. میں نے تو سوچا تھا کہ 5 منٹ میں ترجمہ ختم کر دوں، وہ آیت اور ترجمہ، آیت کا ترجمہ اور حدیث کا ترجمہ بتا کر بات کو ختم کر دوں 5 منٹ میں، لیکن چونکہ اے سیاں چالو ہو گئی ہیں تو اب 5 کو 15-20 منٹ تک بھی ہم، 25 منٹ تک بھی لے جا سکتے ہیں. اسی موضوع سے متعلق جس کا ذکر خطیب صاحب نے کیا، جہنم سے بچنا.
ये दुनिया की गर्मी है, आपके सामने है, गर्मा ख़त्म हो रहा है वैसे, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो इस हफ्ते ख़त्म हो जाएगा। बहरहाल गर्मा मालूम है, गर्मी की शिद्दत मालूम है, और उससे किस तरीके से इंसान परेशान होता है गर्मी से, यह सब मालूम है। क्या कभी हमने सोचा कि हम जहन्नम से बचने की फ़िक्र कितनी कर रहे हैं? और ये बात मालूम होनी चाहिए कि ये जो दुनिया में गर्मी होती है, अभी देखिए यहाँ गर्मी है जद्दा में, लेकिन जद्दा में सबसे ज़्यादा गर्मी नहीं होती है दुनिया में, बल्कि सऊदीया में सबसे ज़्यादा गर्मी नहीं होती है दुनिया में, दूसरे ऐसे ममालिक हैं दुनिया के जहाँ यहाँ से ज़्यादा गर्मी होती है, यहाँ से ज़्यादा दर्जे हरारत होता है। ये दुनिया की गर्मी हदीस से जो साबित है, हदीस मुबारक से, कि ये जहन्नम की सांस का असर है। जहन्नम ने अपने रब से शिकायत की कि मेरा एक हिस्सा दूसरे हिस्से को ख़त्म करता जा रहा है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको दो सांस की इजाज़त दी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुमको जो दुनिया में सख्त गर्मी होती है जो जहन्नम की सांस का असर है, और दुनिया में जो सख्त सर्दी होती है ये भी जहन्नम की सांस का असर है। तो ये गर्मी जो दुनिया में होती है शिद्दत के साथ, जहाँ जिस इलाके में होती है, ये जहन्नम की सांस का असर है। तो जहन्नम कितनी गर्म होगी? यहाँ तो जैसे कि खतीब साहब कह रहे थे कि हमारे पास पंखे तो हैं कम से कम, अब तो एसी भी चल रहे हैं। मैंने कहा ना, जब खुतबे के दौरान तो एसी नहीं चल रहे थे, ख़राब हो गए, बंद हो गए थे, पंखे चल रहे थे, बाद लोगों के हाथों में पानी का बॉटल था और सबके जेबों में दस्तियाँ या मनादील रखे हुए थे जिससे वो अपना पसीना पोंछ रहे थे। कब्र वालों का क्या हाल होगा? सुभान अल्लाह, कभी गौर किया हमने कि कब्र, कब्र की तंगी, कब्र की वहशत, दोज़ख़, दोज़ख़ का अदाब, वहाँ की गर्मी, वहाँ की शिद्दत, वहाँ की तकलीफ दुनिया की तकलीफ से ज़्यादा है। और हम आराम तलबी, यानी आराम की आदत है, एसीयों में रहने की ज़िंदगी है, तो थोड़ी सी भी गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते, परेशान हो जाते हैं। ठीक है, अल्लाह ने नेमत दी है एसी, पंखा, ठंडा पानी, ठंडक, या गर्मी से बचने के तरीके, ये सब नेमतें हैं अल्लाह ताला की, हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। लेकिन ये बात मालूम होनी चाहिए कि एक दिन मौत आनी है, कब्र में जाना है, तो कब्र के अजाब से, वहाँ की गर्मी से, वहाँ की शिद्दत से बचने के लिए एक इंसान क्या कर सकता है? दो काम करे इंसान, और यही मौदू में खुतबे में बताया गया, अपने अकीदे को ठीक करे, अपने आमाल को दुरुस्त रखें, अकीदे को शिर्क से बचाए, तौहीद पर अकीदा हो उसका, तौहीद वाला अकीदा, एक अल्लाह का हक अदा करता रहे, शिर्क से अपने आप को बचाए, क्योंकि शिर्क होगा तो फिर कब्र में सुकून नहीं होगा, कब्र के अजाब से नहीं बचेगा इंसान। युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनु बिलकौलि साबित फिल हयातिद दुनिया, अगर साबित कदमी चाहिए कब्र में तो उसके लिए कलमे के तकाजों को, जो कि तौहीद वाली जिंदगी, सही अकीदा है, वो बताना, वो अपनाना जरूरी है, क्योंकि शिर्क की वजह से इंसान अजाब कब्र का शिकार होता है। दूसरी चीज आमाल सालिहा, नेक आमाल जो सुन्नतों के मुताबिक हों, उन्हीं को नेक कहते हैं। बिदातों से अपने आप को बचाना, नेक अमल ज्यादा करना, नेक अमल करना, बुराइयों से बचना, ये एक ऐसा सबब है जिससे इंसान कब्र के अजाब से अपने आप को बचा सकता है। सुभान अल्लाह, बुलुगुल मराम पढ़ा रहे हैं हम, वहाँ हदीसें पढ़ रहे हैं बुलुगुल मराम की, दावा सेंटर में तलबा और तालिबात आते हैं, बच्चे भी आते हैं बाज़ आप में से, तो आज ही वो हदीस हमने पढ़ी, आज ही बुलुगुल मराम में, किताबुत तहारा में, कि जिस हदीस शरीफ में नबी अलैहिस्सलाम ने अजाब कब्र का जिक्र किया और फरमाया कि आम तौर पर जो कब्र का अजाब होता है वो पेशाब में बदएहतियाती की वजह से होता है, वो जो हदीस है वो हमने पढ़ी, नापाकी से अपने आप को नहीं बचाना। इससे, इस हदीस से जो बात मालूम हुई वो है कब्र का अदा बरहक, उससे बचने की इंसान कोशिश करे दुनिया में, चुगली से भी होता है। नबी सल्लम की वो हदीस भी शराह में बताई गई कि आपका गुजर दो कब्र वालों के पास से हुआ और फरमाया कि इन दोनों को अदाब दिया जा रहा है, एक पेशाब के छीटों से नहीं बचता था बदहतियाती,
نمبر دو چغلی, یہ دو اسباب ہیں جن کی وجہ سے ان دونوں کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے. میں اور آپ قبر کے عذاب سے اپنے آپ کو بچائیں, اپنی بیوی بچوں کو بچائیں, نہ صرف قبر کے عذاب سے, دوزخ کے جہنم کے عذابوں سے. اور اس کے لیے عقیدے کو درست کرنا ہوگا, شرک سے بچنا ہوگا, اللہ کا حق اللہ کو دینا ہوگا. نمبر دو, اعمال کو صحیح کرنا ہوگا, نیک عمل زیادہ کریں, نیک عمل ہمیں بچائیں, نیک عمل سے انسان دوزخ سے بچے گا, نیک عمل نجات کا ذریعہ ہے, نیک عمل نجات کا ذریعہ ہے, نیک عمل سے انسان جنت میں جائے گا. جو جنت میں جائے گا وہ دوزخ میں نہیں جائے گا, جو دوزخ میں جائے گا وہ ہو سکتا ہے جنت میں جائے, جو جنت میں جائے گا وہ تو دوزخ میں نہیں جائے گا, پکی بات ہے. جو جنت میں گیا اس کو نکالا نہیں جائے گا جنت سے, لیکن دوزخ میں کچھ لوگوں کو دوزخ سے نکالا جائے گا. دوزخ میں جانے والے دو قسم کے ہوں گے, نمبر ایک ہمیشہ رہنے کے لیے جائیں گے, کفار اور مشرکین, کافر اور وہ مسلمان جس کی موت شرک پر ہو گئی. کہ شرک اتنی خطرناک چیز ہے, وہ مسلمان کلمہ پڑھنے والا جو شرک پر مر جائے, شرک سے اس نے توبہ نہیں کی اور شرک پر اس کی موت ہو گئی, وہ دوزخ میں ہمیشہ کے لیے جائے گا. نمبر دو, وہ مسلمان جو شرک نہیں کیا لیکن گناہ زیادہ تھے, نیکیوں سے گناہ زیادہ تھے اور اللہ نے چاہا کہ اس کو سزا دوں گناہوں کی, تو وہ اپنی گناہوں کی سزا پانے کے لیے دوزخ میں جائے گا. جب سزا ختم ہوگی اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے, دوزخ سے نکال کر جنت میں داخل کرے گا. ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا قیامت کا دن, جیسا کہ خطبے میں خطیب صاحب نے قدر 50,000 سنہ, جیسا کہ قرآن و حدیث میں اس کا ثبوت ہمیں مل, ایک دن کتنا 50,000 سال. یہ کافر اور منافقوں کے لیے, مومن نیک آدمی مغرب کے جیسے, یہ اثر کی نماز, مغرب کی نماز میں کتنا وقت تک کا 50,000 سال ایسے ختم ہو جائیں گے ایک مغرب کی نماز کی طرح. مومن اپنے ایمان اور اپنے عمل صالح کی وجہ سے قبر میں سکون کی زندگی گزارے گا. سبحان اللہ, ایمان والا, صحیح عقیدے والا, صحیح عمل کرنے والا, اس کو قبر میں ٹھنڈی ہوا آئے گی جیسے اے سی کی ٹھنڈی ہوا بھی آپ کو آ رہی ہے, پنکھوں کی ہوا آ رہی ہے, ٹھنڈی جنت کی ہوائیں آئیں گی, جنت کی خوشبو وہ سونگے گا, جنت کا بچھونا اس کے لیے ہوگا, جنت کی بلینکٹ اس کے لیے ہوگی. اللہ اکبر, کھڑکی کھول دی جائے گی قبر میں جہاں سے جنت کی ٹھنڈی ہوا. ٹھنڈی ہوا دیکھیے آپ نے, یہ ٹھنڈی ہوا ہے ٹھیک ہے, لیکن دنیا کی زبردست ٹھنڈی ہوا جو جھاڑوں سے آپ کو آتی ہے ڈائریکٹ, جو کیا بولتے اس کو, یہ تو آرٹیفیشل ہے نا, یہ اس کو کیا بولتے, نیچرل ہوا. دیکھا نا گاؤں میں یا شہر میں بھی, شہر میں کم ملتی ہے, کبھی گاؤں گئے آپ, گاؤں جائیے جھاڑوں کی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے, یا شہر میں بھی ٹھنڈی ہوائیں جھاڑوں کی جو آتی ہے, کھڑکیوں سے جو ہوا اندر کھیلتی ہے, اللہ اکبر, وہ ٹھنڈی ہوا اس کے فائدے اور اس کا مزہ, اس کا لطف ایک الگ چیز ہوتی ہے. یہ ایک الگ چیز ہے, یہ مجبوری ہے, کیا کر سکتے ہیں. جنت کی ہوا ٹھنڈی آئے گی انسان اگر اس نے اپنے عقیدے کو اپنے عمل کو ٹھیک کیا, تو جنت کی طرف کھڑکی کھولی جائے گی اس کی, قبر میں سے کھڑکی جنت کی سائڈ, تو جنت کی ٹھنڈی ہوا آئے گی, لطف اندوز ہوگا وہ, اور جنت کی مہک, خوشبو, اسمیل, اللہ اکبر کیسی ہوگی. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مجھے یاد آ رہی ہے یہاں پر, جنت کی حوروں میں سے ایک حور اگر جھانک دے دنیا میں, جھانک دے, خالی جھانکنا معلوم ہے نا, چہرہ کر دے اس طرح, پوری فضا معطر ہو جائے گی, خوشبو سے بھر جائے گی, تو جنت کی خوشبو کیسی خوشبو ہوگی. کیا میں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم کو ٹھنڈی ہوا ملے قبر میں؟ کیا میں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم کو قبر میں جنت کی خوشبو ملے, جنت کی خوشخبری ملے؟ جی, تو پھر اس کے لیے محنت کیجیے, عمل کیجیے, نیکیاں کیجیے, گناہوں سے بچیے, شرک سے اپنے آپ کو دور رکھیے. اور آپ چاہتے ہیں, آپ کی بیوی بچوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میں تو جا رہا ہوں, آپ اپنا دیکھ لیں, ایسے مسئلہ تو نہیں ہے نا. قو انفسکم اللہ نے بات وہ اہلیکم, اپنی بیوی بچوں کو, وہ بھی آپ کی بیوی, کس کی بیوی ہے؟ زید کی, خالد کی نہیں, آپ کی بیوی ہے. آپ کی اولاد کس کی اولاد ہے؟ آپ کی اولاد ہے. کیا آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ کی اولاد, آپ کے گھر والے, وہ بھی قبر کی نعمتوں میں رہیں؟ جی ہاں, تو پھر ان کو بھی تاکید کیجیے, ان کو بھی بتائیے, شرک سے دور رکھیے ان کو, بدعت سے دور رکھیے, بدعمالیوں سے دور رکھیے. آپ مسئول ہیں, آپ کو معلوم ہے, کلکم مسئول و کلکم مسئول رعیتہ,
तुम सब जिम्मेदार हो, तुम सब अपनी अपनी जिम्मेदारों के मुताबिक जिम्मेदारी के मुताबिक पूछे जाओगे। मर्द किस चीज़ का जिम्मेदार है, औरत किस चीज़ की जिम्मेदार है। मर्द अपने घर का जिम्मेदार है, अपनी बीवी बच्चों का, वो अपनी जिम्मेदारी अदा कर दे, मसूल है वो बचाए अपने घर को दोजख से। आमतौर पर समझते हैं जिम्मेदारी बीवी बच्चों की, अच्छा खिलाना अच्छा पहनाना, ठीक है, यहाँ जिम्मेदारी ख़त्म नहीं होती है। अच्छा खिलाना अच्छा पहनाना ये टाइप ऑफ जिम्मेदारी है, एक हक है हकूक में से, लेकिन उनका बड़ा हक यह है कि उनको दोजख के अजाब से, कब्र के अजाब से आप बचाएं। उसके लिए कितनी जिद्दोजहद आप कर रहे हैं, अपनी बीवी बच्चों को दोजख के अजाब से बचाना, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाना। क्योंकि अल्लाह ने क्या फरमाया, कू अनफुसकुम, अपने आप को बचाओ, वो अहलीकुम, और अपने घर वालों को बचाओ। घर वाले किसके, आपके घर वाले, क्योंकि आप मसूल हैं। नारा वकूदुहा अन्नासु वल हिजारा, दोजख की आग से बचाइए। नबी सल्लम हदीस में फरमाती, इत्तकुन नार वलो बिशक्की तमरा, बचा लो अपने आप को दोजख से अगर से खजूर की गुडली क्यों ना, मतलब जैसे बच सकते हो बचाओ। वो एक और एक हदीस बुखारी की मुझे याद है, नबी सल्लम फरमाया अगर क्यामत बर्पा हो जाए, क्यामत कायम हो जाए, अगर हाथ में किसी के पौधा है वो गाड़ सकता है तो गाड़ दे पौधा। हदीस है, मतलब कुछ भी कर सकते हो, नेक अमल कर लो, मौका मिले तो छोड़ना नहीं नेकी, नेकियां करो। अपनी बीवी बच्चों को नेकियों की आदत डालिए। दुश्मनों ने हमारी जिंदगियों को मसरूफ रख दिया है, देखते देखते जुमा आ रहा है, देखते देखते महीने खत्म हो रहे हैं, साल खत्म हो रहे हैं, जिंदगियां खत्म हो रही है, और हमारी जो जिंदगी है, हमारी जिंदगी मसरूफ है भाई, मसरूफ, बिजी, आप बिजी, मैं बिजी, मसरूफ है। अच्छी चीज है मसरूफ होना, लेकिन किस चीज में हमारी जिंदगी मसरूफ है, यह है काबिल गौर सवाल, काबिल तवज्जो बात। ठीक है, मैं मसरूफ हूं, आप मसरूफ हैं, लेकिन मैं किस चीज में मसरूफ हूं, इताअतों में, नेकियों में, या गुनाहों में? और आपकी मसरूफियत क्या है, क्या है आपकी? कभी आपने देखा आपकी बीवी मसरूफ है, मेरी बीवी मसरूफ है, मेरे बच्चे मसरूफ है, आपके बच्चे मसरूफ है, किस चीज में? कहीं व्हाट्सएप में तो मसरूफ नहीं, बेकार की चीजों में तो, गुनाहों में तो मसरूफ नहीं है? मसरूफ उसमें भी होता है आदमी, क्योंकि सीरियलों का सिलसिला रहता है, फिल्मों का, गानों का सिलसिला रहता है, तो एक के बाद एक चीजें देखती रहनी पड़ेगी, तो वो भी मसरूफियत है ना। और बेकार की चीजों में जिसकी कोई जरूरत नहीं है, हमें पूछेगा नहीं अल्लाह ताला हमसे, हमारी जिंदगी उसमें भी मसरूफ जा रही है। दोजख से अपने आप को बचाएं, मैं और आप अपने घर वालों को बचाएं। फायदा जिसमें हो ना, अबदी फायदा, जो आखिरत का फायदा, उसकी जिद्दोजहद ज्यादा से ज्यादा करें। बस यही मैसेज है और कुछ नहीं। बचे, अब देख लें कितना बच रहे कितना नहीं बच रहे, क्योंकि बचना नहीं बचना यही है दुनिया में, आंख बंद होने से पहले। कब्र में जाने के बाद कब्र के अजाब से नहीं बच सकते हम। अब एक सवाल है ना भाई, कब्र का अजाब अभी बात हुई, उन्होंने कहा कब्र का अजाब, गर्मी, ये गर्मी कुछ नहीं है, यहां से ज्यादा गर्मी होगी, फलां होगी, क्योंकि हदीसों में आना कि काफिर और मुनाफिक को जो है, जो सवालात के सही जवाब नहीं देगा उसको जो है, अच्छा मैं मुकम्मल कर दूं बात, वो एक हदीस का, हदीस में वो भी लफ्ज़ आया कि जब, पहली बात मैं थोड़ा पीछे जा रहा हूँ, मोमिन को, जिसको मैंने बताया था कि जिसका ईमान सही और अकीदा सही और अमल सही, तो कब्र के सवालात का सही जवाब देगा, अल्लाह साबित कदम रखेगा उसको अपने उसके अकीदे की बदौलत, यसबितुल्लाहुल्लज़ीन आमनु बिलकौलि थाबित, तो वो जवाब सही देगा, तो जन्नत की खिड़कियाँ, मैंने बताया ना। वहाँ एक और एक बात है, वो क्या कहेगा जो हदीस में, या रब अकीमिस्सा, ए परवरदिगार क़यामत कायम कर दे ताकि मैं अपने घर वालों से मिल जाकर मैं जन्नत में चला जाऊँ, क्योंकि वो जन्नत नहीं है ना, जन्नत की खिड़की से हवा आ रही है, तो वो खुश होकर क्या कहेगा अपने रब से, या रब अकीम सा, ए परवरदिगार क़यामत अभी कायम कर दे, अभी कर दे अल्लाह क़यामत, ताकि मुझे मेरा ठिकाना मिल जाए, मैं चले जाऊँ मेरे इस जन्नत के घर में, घर वालों में मेरे चले जाऊँ। और इसके बरक्स काफिर और मुनाफिक जिसको अदाब दिया जाएगा, जो सवालात के सलाथा, जो सवालात हैं की देखे, मन रब्बू का, मा दीनू का, मन नबी, उसके जवाब सही नहीं देगा तो उसको अजाब होगा, और जहन्नम की गर्म हवाएं और बदबू उसको आएगी, और कब्र में उसको मारा जाएगा, और कब्र में उसको तरह तरह से अजाब होगा, तो वो कहेगा कि क़यामत को दूर कर दे, क्योंकि क़यामत का मतलब वो दोजख में जाएगा, क़यामत आने के बाद जन्नत ही जन्नत में, दोजख ही दोजख में, तो वो नहीं चाहेगा कि क़यामत कायम हो जाए, ताकि इससे बड़ा अजाब उसको, कब्र से बड़ा अजाब मिल जाए, क्योंकि ये इससे बड़ा अदाब वो है, दून अल अजाब अल अकबर, जैसा कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया सबसे बड़ा अदाब, ज्यादा तकलीफें जहन्नम में है, कब्र में जो तकलीफ है वो जहन्नम के बनिस्बत कम है, तो इसीलिए वो कहेगा कि क़यामत कायम मत करना है या रब, ताकि मैं उस बड़े अजाब में ना चले जाऊँ। लेकिन जाहिर बात है उसकी ख्वाहिश पूरी तो नहीं होगी, तो ये मामला होने वाले हैं। तो इंसान देखे भाई, सोचे क्या कर रहे हैं हम लोग सब,
देखें क्यों वक्त हमारा मसरूफ हो रहा है, किस चीज़ में मसरूफ हो रहा है। कल जुमेरात था, कल का पूरा दिन गुजर गया, रात भी गुजर गई, पढ़े कुछ कुरान मैं और आप, कल क्या किए, कल का तो याद होगा ना, सुबह ड्यूटी किए, शाम को आए, उसके बाद कल की रात कहाँ गुजरी हमारी। आज फिर जुमा है, छुट्टी है, ठीक है, अभी जा रहे हैं ना इंशाल्लाह। अब क्या है प्लान आपका, अभी लंच, उसके बाद असर के बाद क्या प्लान है आपका, असर से मगरिब तक काफ़ी टाइम मिलता है, मगरिब के बाद क्या है आपकी आज की रूटीन, क्या क्या इरादे हैं आज आज के, ईशा के बाद क्या है, ये सब वक्त है ना ये, ठीक है, बीवी बच्चे हैं, टाइम है, छुट्टी है, लेकिन देखें बीवी बच्चों के साथ बैठे हैं, देखें वो तो अच्छा है, लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, कल हफ्ता है, परसों से फिर ड्यूटियाँ हैं ना, कल भी पूरा दिन मिलेगा हमसे, तो क्या प्लानिंग है, क्या कर रहे हैं आप। अल्लाह जज़ाए खैर दे, बाद लोग जो है खुशी होती है बस तलबा को देखकर, छुट्टी के दिन भी इल्म हासिल करते हैं वो लोग, हनीया लहुम अल्लाह मुबारक। मैं जानता हूँ कुछ ऐसे तलबा को जो छुट्टी है सैटरडे उनकी, उस दिन भी वो इल्म हासिल करते हैं, जुमा छुट्टी है, दावा सेंटर आते हैं, इल्म हासिल करते हैं सुबह। आप में से कितने वो चेहरे हैं जो मुझे भी याद आ रहे हैं, जो सुबह वहाँ थे आज अभी यहाँ हैं, फिर बाद लोग मस्जिद रिजवान में नजर आएंगे असर में। ये क्या है, ये नेकियां हैं, ये चाहते हैं जन्नत में जाएं, ये अकेले नहीं आते, इनके बच्चे आते हैं, इनकी बीवियां आती हैं भाई, अकेले नहीं अपने बीवी बच्चों के साथ आते हैं, सुभान अल्लाह। जुमा सुबह सोने का दिन, सोने का टाइम, निकल 9 बजे पहुंच जाते हैं, 9:30-9:30 तक बहुत मैक्सिमम पहुंच जाते हैं, 11:15 तक बैठ जाते हैं, फिर आते हैं, फिर खुद बगैर, ये प्लानिंग है, ये मुबारक हो, अल्लाह साबित कदम रखे, अल्लाह रियाकारी से बचाए, अल्लाह अखलास दे। कल हफ्ता है, कल भी बाज़ लोग जो है पढ़ते हैं, बाज़ लोग सुबह, बाज़ लोग रात, मैंने आंखों से देखा, शाम में देखते मैंने देखा लोग पढ़ते हैं, मैं जानता हूँ तलबा को, सुभान अल्लाह, ये खैर है, अल्लाह खैर पर कायम रखे हम सबको। नेकियाँ कीजिए मेरे भाई, नेकियाँ कीजिए, ठीक है, आपको अल्लाह ताला ने हलाल किया है चीज़ें, सैर व तफरी, ताइफ जाना, यम्बो जाना, मदीना मुनव्वरा, तो खैर इबादत होती है भाई, ताइफ घूमने के लिए जाएं, बिल्कुल इजाज़त है, पार्क में जाएं, समंदर जाएं, ठीक है, या कहीं होटल में जाके खाना खाएं, हराम नहीं, हम बातों नहीं, लेकिन ऐसे काम ना करें जिससे जो है जहन्नम की आग में जाना पड़े, बस वो उसका ख्याल रखेंगे, बस और कुछ नहीं। अगर आपकी फैमिली यहाँ नहीं है, वहाँ है, तो आप फॉलोइंग क्या है आपकी, उसकी मुताबिकत क्या है, अगर आपकी बीवी बच्ची यहाँ रहते, वहाँ रहते, ज़रा उनकी रूटीन क्या है, रोज़मर्रा से क्या हो रहा है उनके, सुबह शाम, देखिए कॉलेज, स्कूल, जॉब, कामों, पकाना, औरतों का, घर की देखभाल, सफाई, इसके अलावा की बात मैं कर रहा हूँ, ये तो ज़रूरी अशिया है बोलने के बाद, इसके अलावा क्या रूटीन हो ज़िंदगी की हमारी, क्या हो रहा है सुबह और शाम हमारी ज़िंदगी में, हमारी बीवी बच्चों की ज़िंदगी में, इसका लिहाज करना है, इस पर गौर करना है, और अपने वक्त को बर्बाद होने से बचाना है। वक्त कीमती है, याद रखिए, कब्र के अजाब से बच सकते हैं इसी ज़िंदगी में, जहन्नम के अजाब से बच सकते हैं इसी ज़िंदगी, क्योंकि इसके बाद फिर ज़िंदगी नहीं मिलने वाली। अल्लाह ताला समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह मुझे और आपको ऐसे काम करने की तौफीक अता फरमाए जिससे हमारा फ़ायदा हो, और अपने बच्चों का, हमारे बच्चों का फ़ायदा हो, हमारे घर वालों का फ़ायदा हो। अल्लाह हम सबको कब्र के अजाबों से, दुज़ख़ के अजाबों से महफूज़ रखे। कब्र के अजाब से बचाने वाली चीज़ एक और एक है, वो दुआएँ हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो है दुआ किया करते, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल कब्र, अल्लाह मैं तुझसे कब्र के अजाब की पनाह मांगता हूँ, तेरी पनाह में आता हूँ कब्र के अजाब से। तो ये भी एक सबब है, जो कब्र के अजाब से अल्लाह की पनाह मांगेगा, या दोज़ख़ से, जैसा कि हदीस में आता है, जहन्नम से अगर तीन मरतबा किसी ने जहन्नम से अल्लाह की पनाह मांगी, से की ज़रा ख्याल रखें, जहन्नम से बचने के लिए अल्लाह से दुआ, अल्लाह मुझको जहन्नम से बचा, तो जहन्नम कहेगी ए अल्लाह इसने तेरी पनाह ले ली है मुझसे, तो इसको अपनी पनाह में रख ले। ये भी हदीस सही है, जो तीन मरतबा, तो दुआएं भी एक सबब होता है। दुआ करे अल्लाह अऊज़ु बिका, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबिन नार, या अल्लाहुम्मा नज़्जिनी मिन नार, अल्लाहुम्मा, या उर्दू में दुआ करें, अल्लाह हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा, कब्र के अज़ाब से बचा। बीवी बच्चों को भी ताकीद करो, देखो बेटे ये दुनिया, ये गर्मी है, इससे ज़्यादा जो है वहाँ परेशानी होने वाली है, वहाँ हम नहीं होंगे, वहाँ एसियाँ नहीं होंगी, पंखे नहीं होंगे, खिड़कियाँ नहीं होंगी, ना ठंडी हवा आएगी, वहाँ ठंडी हवा जन्नत की चाहिए, तो फिर उसके लिए कुछ करना पड़ेगा बेटे, नेक अमल कर लो, अपने अकीदे को ठीक करो, अल्लाह के करीब हो। ये दुनिया की रंगीनियाँ, ज़ेब व ज़ीनत, ये दिखावा है, एक धोखा है, जैसे कि कुरान, इसमें पढ़कर अपनी लाइफ को बर्बाद मत करना। आमतौर पे यही होता है, ऐसे दिखाया शैतान ने कि आज का नौजवान या नौजवान लड़का या लड़की, उसको बस यही दुनिया चाहिए, बस फाइनेंस के हिसाब से पैसा ले लीजिए, या पोजीशन ले लीजिए, या अच्छी ज़िंदगी, सादत, इसी में समझते हैं कि दुनिया की नेमतें उनके पास हो, अच्छा फ़ोन हो, गाड़ी हो, अच्छी जॉब हो। आमतौर पर बच्चों का जहन यही बना हुआ है,
बच्चियों का भी क्या है कि हम जो है अच्छी लाइफ गुजारे, लड़कियों का भी भाई जहन में ना, तो ये इस पर बड़ा वर्कआउट करना पड़ेगा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी वालिदैन के। अल्लाह मुझे और आपको हिम्मत दे, ताकत दे, अल्लाह ताला हम सबकी मदद फरमाए कि हम अपने घर वालों के जो है सोच को बदलें। असल प्रॉब्लम सोच का भी हो गया है बहुत बड़ा, कि दीनी मिजाज ख़त्म होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। आप देख रहे हैं भाई, कोरोना आया तो क्या हुआ, दीन से दूर थोड़ा ही होना था भाई। कोरोना ने लोग कह रहे थे, कोरोना के बाद जो है लोगों के मिजाज में तब्दीलियां आ गई हैं भाई। मोमिन का मिजाज कोरोना आने से पहले भी, आने के बाद भी, कोरोना में भी बदलता नहीं है। मोमिन मोमिन रहता है, वो जुमा के दिन भी मोमिन है, संडे भी मोमिन है, भाई छुट्टी के दिन उसका ईमान खत्म हो गया क्या, बताइए मुझे आप। हाँ, कमजोर हो रहा है, इसको कमजोर होने मत दीजिए, छुट्टी के दिन तो ईमान और बढ़ना चाहिए। तो ईमान सफर में हो, हदर में हो, घूमने जाएं, अपने बस्ती में, अपने घर में रहें, ईमान की कैफियत नहीं बदलनी चाहिए, उसको बढ़ाते रहना चाहिए, कमजोर नहीं करना चाहिए। और जो चीजें ईमान को कमजोर कर रही हैं, अल्लाह से दूर कर रही हैं, चेक कीजिए, अगर वो व्हाट्सएप है तो कम कर दीजिए, फेसबुक है तो बंद कर दीजिए, दोस्त हैं तो उनको रोक दीजिए, दूर रखिए अपने आप को जी, रोकिए हर वो चीज जो हमारे जन्नत में जाने से हमें रोक रही है, दूर कर रही है, उससे अपने आप को बचा लें। अल्लाह ताला मुझे और आपको समझने की तौफीक अता फरमा, जहन्नम से बचने वाला बनाए, दोज़ख से अपने आप को बचाने वाला बनाए, और अल्लाह ताला हम सबको अहलुल जन्ना में बनाए, जन्नत में दुखूल अव्वली की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन वा आखिर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।